दोस्तों मेरे पास एमआई का एक 32 इंच का एलईडी आया था। उसका पिक्चर सही था लेकिन आवाज़ ख़राब थी, तो इसलिए मैंने मदरबोर्ड के सभी वोल्टेज चेक करने के बाद जब मैं स्पीकर पे पहुंचा तो स्पीकर नीचे से फटे हुए थे। तो दूसरा भी स्पीकर देखा, वो भी काफ़ी ख़राब था, तो इसलिए मैंने नए स्पीकर लेके उसके जो सॉकेट है उसको नहीं बैठ रहे थे, इसलिए पहले वाले स्पीकर के कनेक्टर यूज़ करके प्रॉपर वायरिंग करके टीवी को ओके कर दिया है। तो दोस्तों, अगर आपको यह वीडियो डिटेल्स में देखना है तो नीचे लिंक शेयर की है। यह वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।